हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं इनकमिंग कॉल साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम को कैसे 100% सही करें। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो सबसे पहले मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन नाम से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ वॉल्यूम पे आ जाना है। सबसे पहले आपको वॉल्यूम को फुल कर देना है। अगर आवाज़ कम रहता है तो फ़ोन आता है तो पता नहीं चलता है, इसीलिए गाइस यहाँ पर आपको वॉल्यूम को फुल कर देना है। मोबाइल की आप आवाज़ कम ज़्यादा करने वाले बटन से भी आप कर सकते हैं, यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं, देख सकते हैं आप। इतना करने के बाद आपको रिंगटोन का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ऑप्शन आपके फ़ोन में नीचे ऊपर हो सकता है तो आप चेक कर लेना। तो हम रिंगटोन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर बहुत सारे सिस्टम रिंगटोन रहते हैं। आप एक बार रिंगटोन को चेंज करना या फिर अपने मोबाइल के किसी भी गाना को आप लगा सकते हैं अपने मनपसंद। तो हम डिवाइस पे क्लिक करते हैं और यहाँ से एक रिंगटोन लगा लेते हैं। इस तरीके से गाइस आपको करना है। फिर आप सिम 2 पे भी इस तरीके से अलग अपना रिंगटोन एक लगा सकते हैं। अगर इस प्रकार का है, देखिए सेम एज सिम 1 कर देंगे तो जो सिम 1 पे रिंगटोन लगा रहेगा वही सिम 2 पे लग जाएगा। अगर आप दूसरा लगाना चाहते हैं सिम 2 पे तो यहाँ से इसे बंद कर देना है। फिर आपको ऑन दिस डिवाइस पे क्लिक करना है, यहाँ से आप लगा सकते हैं। या फिर अगर आप सिस्टम रिंगटोन लगाना चाहते हैं सिम 2 पे तो यहाँ से आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक ही रहने देता हूँ दोनों सिम पे। अब आपको इतना करना है, फिर बैक आना है। फिर आपको अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है। रिबूट या रिस्टार्ट भी कर सकते हैं, फिर आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।